अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू यास्मीन्स देसी किचन। आज हम बनाएंगे आलू का मीठा। इसके लिए हमें चाहिए 1 किलो आलू, थोड़ा सा खोपरा कटा हुआ, घी, भिगे हुए काजू, हमने इसको कट कर लिया है, थोड़ी सी इलायची और सैफरन कलर। हमने 1.5 ग्लास शक्कर ली है, इस ग्लास के मेजर से। उबले हुए आलू का छिलका निकालकर हमने पेस्ट बना लिया है। यहाँ पे हमने 1 लीटर दूध लिया है। दूध को हमने तकरीबन आधे घंटे तक पका लेना है। सबसे पहले हमने पैन को फ्लेम पे रख लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे उबले हुए आलू का पेस्ट। इसके बाद हम डालेंगे दूध जो हमने पका लिया था। इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। इसके बाद हम ऐड करेंगे शक्कर। क्वांटिटी ज़्यादा होने की वजह से हमने पैन को चेंज कर लिया है। इसके बाद हम ऐड करेंगे इलायची का पाउडर और सैफरन। हमने इसे लगातार हिलाना है और इसे थिक होने तक पकाएंगे। बहुत देर तक पकाने के बाद हमारा मीठा कुछ इस तरह बनेगा। हमने तकरीबन इसको 45 मिनट से 60 मिनट तक पकाया है। अब हमने पैन को हीट किया है और उसमें हम ऐड करेंगे घी। गरम घी में हम ऐड करेंगे काजू या फिर आपकी कोई भी मनपसंद ड्राई फ्रूट। अब हम इसमें ऐड करेंगे खोपरा। इसे अच्छी तरह से सौटे कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू का बैटर। इसको बस 2 मिनट के लिए पका लें। ये लीजिए दोस्तों, हमारा मीठा रेडी हो चुका है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।